सुबह सवेरे यहाँ पे नानी और मेरा बेटा दोनों नाश्ता कर रहे हैं। वैसे जीत दूध पी चुके हैं, लेकिन फिर भी आलू देख के, सभी जानते हो आप लोगों की आलू उनका फेवरेट है, तो वो आलू खा रहे हैं। और यहाँ पे मेरे पापा जा रहे हैं और जीत उनको बाय कर रहा है, देखो। और साथ में आलू भी खा रहा है। मम्मी यहाँ पे चाय और सब्जी और रोटी खा रही है, नाश्ता सुबह का, और पापा उसको टाटा बाय बाय कर रहे हैं। बस इसके बाद का ब्लॉग मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, कंटिन्यू बने रहिएगा। गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल गांव की वुमनिया। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज का ब्लॉग फिर से मैं मॉर्निंग से स्टार्ट कर रही हूँ, मतलब आफ्टरनून हो चुका है, 12 बज चुका है। हम लोग थोड़ा सा भी कहीं जा रहे हैं घूमने के लिए। तो अगर चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा, और ब्लॉग को पूरा एंड तक देखिएगा। तो चलिए फिर ब्लॉग करते हैं। तो गाइज़, ये सारी चीज़ें जो मम्मी की सहेली है वो और जो मेरी मासी है उन्होंने प्रिपेयर किया था, बहुत ही टेस्टी था। तो गाइज, अब अभी दोपहर का बज रहा है 3:30 4:30, और अब हम लोग घर जा रहे हैं, है ना। ये मम्मी की सहेली चलो फिर मिलते हैं, बाय बाय। घर के अंदर नहीं आएगा, देखो तो वहीं बैठ गया और घूमना है उसको। एक जन को देखो, भाग गया बाहर, उधर खींच के लेके जा रहा है मम्मी को। अंदर ही नहीं आ रहा है, देखो जमीन में रोटियां। तो गाइस, घर आते आते 4 बज गया था, और आते ही साथ साथ जीत बहुत रोने लगे थे, घर अंदर नहीं आ रहे थे, और उनको अब मैं सुला चुकी हूँ। बहुत ही मुश्किल से सोए हैं, साथ में मम्मी भी सोई है। क्या है ना, जीत कभी बाहर निकलते नहीं है, और मैं मायके में आई हूँ तो बस घूमे ही जा रहे हैं, तो फिर उनको ना घर के अंदर आने का मन नहीं करता है। तो वही सोच रही हूँ, जब मैं अपने वापस ससुराल जाऊँगी तो क्या हाल होगा मेरा, क्योंकि उनको तब घूमने की आदत हो गई है डेली। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ का मौसम लगता है आज बहुत तेज बारिश होगी। अभी बज रहा है शाम का 5:30, और देखो यहाँ कितना तेज बादल छाया हुआ है। शायद बारिश होगी, 3-4 दिन हो गया बारिश तो नहीं हुई है। बिलासपुर में बहुत बारिश हो रही है, यहाँ तो नहीं हुई। देखते हैं क्या होता है। और यहाँ जो हम लोग के घर के सामने वाला घर है, वहाँ पे शादी है, ऊपर में टेंट लगा हुआ है और बारिश होने वाली है। तो वैसे तो लोगों ने तालपत्री लगाई है, देखते हैं देखो क्या होता है। देख रहे हो कितना घना बादल है। हम लोग जा रहे हैं अपनी काकी के घर पे भाई का प्रोजेक्ट बनाने के लिए। और बारिश, जल्दी जाना है नहीं तो फिर बारिश हो जाएगी, इसलिए जल्दी जल्दी जा रहे हैं। डायनासोर
मम्मी जो है ना वो मुझे ये वाला साड़ी दे रही है, प्लेन कॉटन का साड़ी है। इसमें बूटा लगा हुआ है छोटा छोटा और पतला बॉर्डर है, ज़्यादा मोटा बॉर्डर नहीं है। और मुझे ये कलर मतलब ये कलर मेरे पास था ही नहीं, इसलिए मैंने मम्मी को बोला कि मुझे यही वाली साड़ी दे दो, तो यही वाली साड़ी उन्होंने मुझे दिया है। और ये आंचल है, आंचल में भी देखो सिर्फ लाइनिंग लाइनिंग बनी, मतलब एकदम प्लेन और सिंपल साड़ी है तो, और हल्की भी है, तो मैंने यही साड़ी पसंद की है। बताना कैसा लगा कलर आप लोगों को, है ना। गाइस ये हमारे पेड़ का आम है, कच्चा आम है। वैसे इसको पेड़ में रख देंगे तो पक भी जाएगा, बट मैं अपने ससुराल जाने वाली हूँ, तब तक टाइम नहीं है, तो इसको भी तोड़ लिए हैं। और आधा कच्चा आधा पक्का है ये, और भी बहुत सारा करीबन 15-20 तो तोड़े हैं। इसको ना बाहर में रख दिए हैं, शायद इसका चटनी बनाने वाले हैं पुदीना पत्ती से दे के, इसलिए। और ये चावल के आटे से बना हुआ जो पापड़ होता है ना, वैसा है। ये जो केक का जो क्रीम होता है ना, जिसको डेकोरेशन के लिए यूज़ करते हैं पाइपिंग बैग में, उसी से ही बनाया गया है एकदम। जब इसको तेल में डाल के फ्राई करो ना तो एकदम फूल के जैसे निकलता है बन के। तो बताना कैसा लगा, ये नया नया चीज़ ट्राई करते रहते हैं हम लोग। तो अगर आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलती हूँ फिर ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।